ये जो आपको बर्फ के टुकड़े दिखाई दे रहे हैं, अगर मैं आपको पूछूं कि इन दोनों में क्या फर्क है, आप मुझे बताइए, तो आप मुझे कहेंगे कि जो पहला वाला जो बर्फ का टुकड़ा है वो ट्रांसपेरेंट है, लेकिन जो दूसरा वाला है वो ट्रांसपेरेंट नहीं है। लेकिन ऐसा क्यों? लेकिन बर्फ बनाने का तरीका तो एक ही होता है, तो फिर इन दोनों में फर्क क्यों है? वो आप क्या जानते हो? नहीं जानते? मैं बताता हूँ ऐसा फर्क क्यों है। क्योंकि जो पहला वाला बर्फ का टुकड़ा है उसको बॉईल किया हुआ है, यानी गर्म पानी में उबाला गया है, उसके बाद उसको बर्फ बनाने के लिए रखा गया है। और जो दूसरा वाला नॉर्मल पानी से बनाया गया है, इसलिए वो ट्रांसपेरेंट नहीं है।